हेलो गाइस, तो आप देख सकते हैं ये हमारा खेत है। यहाँ पे हमने धान लगाई हुई है। ये क्रांति, ये बहुत अच्छी उपज देती है, आप देख सकते हैं। ये रेलवे लाइन के किनारे खेत है हमारा, और उधर पे डीपी रखी हुई है। तो ये स्प्लेंडर हमारी पहचान, देख सकते हैं स्प्लेंडर।